आज मैं छत पे आया तो है ना, मेरे को घोंसले में एक भी बच्चा नहीं दिखा। फिर मैं यहाँ आके मैंने देखा तो ये यहाँ पर बैठे हुए थे। है तुम लोग क्या कर रहे हो यहाँ पर? और तुम्हारा एक भाई कहाँ? गाइस इनका एक भाई नहीं मिल रहा, पता नहीं कहाँ गया वो। इनकी मम्मी उड़ाने ले गई। क्या कर रहा है भाई? मैं तो उठा भी लेता हूँ गाइस, उठा के बताऊँ। रहने दो गाइस, आप बूढ़े हैं।